तकदीर का खेल भी बड़ा अजीब है। जो इंसान दूसरों को धोखा देता है वही सबसे ज्यादा खुश नजर आता है। जो दिल से सच्चा होता है वही सबसे ज्यादा टूटा हुआ होता है। जिसे प्यार की कोई कद्र नहीं, उसे प्यार बिना मांगे मिल जाता है। तो क्या दुनिया सिर्फ बेवकूफ बनाने वालों के लिए बनी है, या फिर अच्छा इंसान बनकर भी जीता जा सकता है? शायद सच्चाई यही है, जिंदगी अच्छे बुरे का हिसाब नहीं रखती, ये बस चलती रहती है और हमें सीखना पड़ता है कि इसमें कैसे खड़ा रहना